अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम चिकन की ऐसी रेसिपी बना रहे हैं जो बहुत ही जायकेदार और बहुत ही मज़ेदार बनती है। कम मसालों में बनने वाली ये डिश जो अपने जायके से भरपूर होती है। आज हम बना रहे हैं काली मिर्चों के साथ चिकन की एक रेसिपी। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए मैंने 1 किलो चिकन का गोश्त लिया है बोन के साथ, उसी के साथ 2 लेग पीस थे बड़े। उसमें हम गहरे कट लगा लेंगे ताकि मसाला अच्छे से अंदर तक जज़्ब हो जाए। दही लिए है इसमें 1 कप के बराबर, लहसुन और अदरक का पेस्ट 1 टेबल स्पून के बराबर। इसी के साथ मैंने इसमें शामिल किया है ज़ीरा 1 टीस्पून के बराबर, गरम मसाला 1 टीस्पून के बराबर, फ्रेश काली मिर्चें कुटी हुई 1 टीस्पून के बराबर, नमक शामिल करेंगे हम 1 टीस्पून के बराबर। तमाम मसालों को हम चिकन के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और मैरिनेट होने के लिए तकरीबन 2 घंटे हम फ्रिज में रखेंगे। अब जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है हम इसका दूसरा मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया जिसको मोटा मोटा चॉप करके 1 टेबल स्पून ऑयल के साथ फ्राई करेंगे। जब प्याज पककर थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगी तो इसके अंदर हरी मिर्च शामिल करेंगे 3 से 4 अदद। उसी के साथ कुछ खड़े मसाले यूज़ करेंगे जिसमें मैंने काली मिर्च ली है, सफ़ेद मिर्च लिया है और इलायची के 5 दाने। इनको भी इसी के साथ फ्राई कर लेंगे। इन सबको मिलाने के बाद हम इसमें काजू शामिल करेंगे 10 से 15 अदद और उसी के साथ 1 टीस्पून के बराबर तिल शामिल करेंगे। 2 से 3 मिनट तक इसे चलाते हुए इस तरह से सॉफ्ट होने देंगे और जब ये अच्छे से गल जाएगी प्याज इसमें, तो इसको ठंडा करने के लिए बर्नर से हटा देंगे। इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए इसके लिए हम इसे किसी दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर देंगे और इसे ब्लेंड कर कर रख लेंगे। अब उसी सेम पैन में 2 से 3 खाने के चमचे हम इसमें ऑयल शामिल करेंगे, दालचीनी शामिल करेंगे, जावित्री के कुछ पीस शामिल करेंगे और लौंगे शामिल करेंगे थोड़ी सी। इसी के साथ हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन शामिल कर देंगे। चिकन को हमें पकाना है तकरीबन 10 मिनट तक हाई फ्लेम पर। इसको चम्मच की मदद से भूनते जाएं और 10 मिनट तक इसी तरह चला चला के पकाना है कि इसका सारा पानी खुश्क हो जाए और चिकन अच्छे से गल जाए। जब चिकन अच्छे से पक के 70% डन हो जाए और इसका पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए, इसको अच्छे से फ्राई कर लीजिए और जो मसाला चिकन का बच गया है वो इसमें शामिल कर दें। इसी के साथ प्याज का जो मसाला हमने ग्राइंड करके रखा था उसे भी इसके अंदर शामिल कर देंगे। तमाम चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। मीडियम फ्लेम पे चिकन के साथ हम तमाम मसालों को भूनेंगे। 10 मिनट भूनने के बाद हम इसका ढक्कन ढककर थोड़ा पकने के लिए छोड़ेंगे। चिकन हमारा पक के डन हो चुका है। इसके ऊपर हल्का हल्का तार आने लगा है। अब फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च हम इसके ऊपर डालेंगे तकरीबन हाफ़ टी स्पून के बराबर और इसी के साथ फ्रेश कोरिएंडर यानी कुछ पत्तियां हरे धनिए की। इसी के साथ लाल साबुत मिर्च या हरी मिर्च ऑप्शनल है, जो भी आप डालना चाहें। हल्के हल्के चमचे को चलाते हुए तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक नींबू का रस इसके अंदर शामिल कर देंगे। लीजिए मज़ेदार सा काली मिर्च चिकन या ब्लैक पेपर चिकन बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही जायकेदार। आज ही बनाइए और घर वालों के साथ एंजॉय कीजिए। मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह न्यू रेसिपी लेकर फिर हाजिर होंगी। इसी के साथ अल्लाह हाफ़िज़।